अस्सलामुअलैकुम वीवर, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ तरबूज़ का शरबत, जो गर्मी में ठंडा ठंडा और मज़ेदार सा शरबत तरबूज़ का लेके मैं आपके लिए आई हूँ। वैसे तो तरबूज़ के बहुत सारे फ़वाइद हैं। जिगर के लिए भी अच्छा है, मैदे के लिए भी अच्छा है, आँखों के लिए भी अच्छा है और हड्डियों के लिए भी अच्छा है। आज हम तरबूज़ का बेहतरीन और मज़ेदार सा शरबत बनाएंगे कि बार बार आप पीते जाएंगे। एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाएंगे। इसके इतने बेहतरीन फ़वाइद हैं कि अगर आप जानेंगे तो रोज़ शरबत बना के आप पिएंगे। इतना बेहतरीन और मज़ेदार सा शरबत की रेसिपी मैं आपके लिए लेके आई हूँ। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुदरत का कोई नेमो बदल नहीं है, उसने बेशुमार और बेहतरीन चीज़ें हमें अता की हैं। सबसे पहले हम एक जग लेंगे और जग के अंदर सारे मैंने जो बारीक पीस काटे थे तरबूज के वो मैं सब डाल दूँगी। अब मैं इसमें हाफ़ टी से भी कम एक चुटकी जितना नमक डाल रही हूँ और 1 टीस्पून काला नमक डाल रही हूँ और 2 टेबल स्पून मैंने चीनी के डाले हैं। अगर आप चाहें तो इसमें रूह अफ़ज़ा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ चीनी डाली है, नमक डाला है और काला नमक डाला है। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। अब हम इसे तरबूज़ के शरबत को एक छन्नी लेंगे और इसे अच्छी तरीके से छान लेंगे सारे शरबत को। तरबूज़ का शरबत पीने से वज़न में भी कमी आती है। ये शरबत हमारा खालिस तरबूज़ से हमने बनाया। इसमें ना मैंने पानी डाला था, ऐसे ही सिर्फ मैंने नमक, चीनी और काला नमक डाल के तरबूज़ के टुकड़ों में मैंने इसको ब्लेंडर कर लिया था जूसर मशीन में। ये शरबत खून को भी साफ़ करता है। शरबत तैयार है तरबूज़ का, जो बहुत ही मज़ेदार है। चीनी, नमक या काला नमक आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें बर्फ़ के पीसेस डाल देंगे और ये हमारा मज़ेदार सा शरबत बनके तैयार है। बाज़ार से कई गुना हम घर में अच्छा और साफ़ सुथरा शरबत बना सकते हैं, जो हाज़मे के लिए बेहतरीन है, जिगर के लिए बेहतरीन है, आँखों के लिए बेहतरीन है, दिमाग के लिए बेहतरीन है। दिमाग को सुकून देता है, मैदे को भी ठंडक देता है। मेरी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये मज़ेदार सा शरबत बनके तैयार है। तो नेक्स्ट वीडियो लेके हाज़िर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।